राजीव यहां पर स्ट्राइक पर। छोड़ सकते थे इसे, वाइड बॉल मिल सकती थी यहां पर बैट्समैन को, और ये नो बॉल का इशारा अंपायर का। फील्ड रिस्ट्रिक्शन की नो बॉल घोषित की थी अंपायर ने। एक खिलाड़ी डीप थर्ड मैन, स्वीपर कवर्स और लॉन्ग ऑन। बिल्कुल सटीक निर्णय अंपायर का। और जैसे ही फ्री हिट यानी कि बैट्समैन के पास आज़ादी रहेगी जोरदार शॉट खेलने की, लेकिन फ्री हिट पर भी 4 तरीके से बैट्समैन आउट हो सकता है, ये ध्यान रखना चाहिए। अमूमन ये सोचते हैं फ्री हिट यानी कि आप तो नॉट आउट हैं, ऐसा नहीं है भैया। आप 4 तरीके से आउट भी हो सकते हैं फ्री हिट पर, इसलिए थोड़ा संभल करके खेलिएगा। और वो तरीके हम नहीं बताएंगे अभी। फिलहाल जोरदार शॉट, 6 रन, दोनों हाथ आसमान की ओर, यानी कि स्कोर बुक में 6 रन दर्ज किए जाएंगे। कर्नाटका बुलडोजर्स के खाते में एक अलग ही अंदाज। देखिए जैसे ही ढोल बजा, एक तरफ भंगड़ा, दूसरी तरफ सैंडलवुड का स्टाइल। ECL 2019 का सबसे लंबा छक्का मनोज। जब भी छक्कों की बात करें तो क्रिस गेल ने क्या धूम मचा रखी है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में। एक के बाद एक ताबड़तोड़ बैटिंग और जोरदार छक्के। देखिए कृष्णा, बहुत अच्छा फॉलो थ्रू था, बॉल बिल्कुल सही जगह पर लगी थी बल्ले के, जिस वजह से पूरी फोर्स लगाने में, पूरी ताकत लगाने में सफल रहे थे। फ्री हिट पर आउट होने के तरीके, हैंडल द बॉल, ऑब्स्ट्रक्टिंग द फील्ड, रन आउट और टाइम्ड आउट। एक पहेली पूछी थी, उसका जवाब शायद उम्मीद करते हैं आपको मिल गया होगा। फिलहाल यहां पर कृष्णा 19 और राजीव 4 के योग पर। आप फ्री हिट के ऊपर आप बॉल के ऊपर हाथ नहीं लगा सकते और ऑब्स्ट्रक्ट नहीं कर सकते फील्डर को। ये सही है कि आपके पास फ्री हिट जरूर है, लेकिन हिट फ्री नहीं है। बहुत रिस्ट्रिक्शन भी है फ्री हिट के ऊपर। बढ़िया गेंद यहां पर। रनिंग की मैं बात कर रहा हूं, देखिए कैसे तो प्लेस करते हैं, अच्छी बॉल को रिस्पेक्ट देते हैं, प्लेस करते हैं और साथ के साथ ही वहां पर एक रन पूरा करते हैं। तो अच्छी तैयारी के साथ आई ये टीम। हमारे दर्शक सोच रहे होंगे कि वो चौथा कौन सा तरीका है फ्री हिट पर। हैंडल द बॉल, ऑब्स्ट्रक्टिंग द फील्ड, रन आउट, और चौथा है टाइम्ड आउट। अगर रन आउट हुए फ्री हिट पे तो अगले बैट्समैन को विद इन 2 मिनट्स स्ट्राइक लेना बेहद जरूरी है। फिलहाल अक्रॉस द लाइन खेलने की कोशिश की थी, चूंकि ऑन साइड में कोई भी खिलाड़ी मौजूद नहीं है, थोड़ा सा लालच दे रहे हैं आदर्श कि आप जोरदार शॉट खेलें। लेकिन भले ही ऑन साइड में कोई फील्डर मौजूद नहीं है, आप अपनी लाइन बिल्कुल, अपना जो एक पिचिंग है ना, वो वहीं रहनी चाहिए आपकी। अराउंड द विकेट बॉल डाल रहे हैं, देख सकते हैं आप। अच्छी गेंद, स्लोअर वहां पर। अंतिम समय में अपने स्ट्रोक को बदला, सोचने के लिए विवश किया बैट्समैन को, क्योंकि जब भी आप वेरिएशन के साथ गेंदबाजी कर रहे हैं ना, तो बैट्समैन फिर बहुत इजीली शॉट्स नहीं खेल सकते। और अगर आप स्टीरियो टाइप गेंदबाजी कर रहे हैं तो बैट्समैन के पास पूरा मौका है एंटिसिपेट करके जोरदार शॉट खेलने का। तीन ओवर 37 रन, एक बैट्समैन आउट, कर्नाटका बुलडोजर्स। को जमींदोज करने वाले अभिनंदन फिलहाल वाघा बॉर्डर पहुंचने वाले हैं। चलो सचिन भाई, बहुत बढ़िया लाइन लेंथ से शुरुआत की यहां पर सचिन ने। कृष्णा के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे मनोज? 12 बॉल्स और 20 रन पर खेल रहे हैं, कितना डेंजरस है ये प्लेयर? बहुत ही खुलकर के बल्लेबाजी करते हैं।
हालांकि एक विकेट ज़रूर खोया, लेकिन उन्होंने अपना एटीट्यूड चेंज नहीं किया, अपनी शैली को नहीं बदला है। जैसे ही उन्हें हिटिंग जोन में बॉल मिल रही है उसको छोड़ नहीं रहे हैं, जिस वजह से अच्छा खासा रन रेट बना हुआ है इस समय। सचिन भाई, एक अंदर एक बाहर, लोपला बेटा। हालांकि पिच पर काफ़ी घास मौजूद है, लेकिन सचिन केपेबल हैं बॉल को स्पिन कराने में। और जैसा कि हम बात कर ही रहे थे, बॉल पड़ने के बाद हल्की सी बाहर की तरफ निकली, बिल्कुल सही लाइन। चलते हैं वलूशा के पास फिलहाल। We have with us here Nirup Bandari from Karnataka Bulldozers. Let's just go and ask him how he's feeling about this match right now. What do you think is a favorable score for you guys? Before I answer your question, TVL ನೋಡ್ತಾ ಇರುವಂತ ಎಲ್ಲ ಕನ್ನಡಿಗರಿಗೂ ನಮಸ್ಕಾರ. ಈ ಸಲ ಕಪ್ ನಮ್ಮದೇ. Okay, you're going to say... Wished viewers back home and I also told them that the cup is ours this time. Okay. About the match, we are feeling very confident because we have had a very good start. I think Krishna, who's debuting this season, is playing really well. We lost a very important wicket of Pradeep, but after that we have really upped the pace, so we are very hopeful. So you're playing against the reigning champions, Telugu Warriors. I know that you guys have also won it twice over. They've won it thrice over. Is there a little pressure here? I think they are under more pressure because it's a do-or-die game for them, and we are coming after a very good victory over Punjab, so we are very confident about this match. And as you said, they are the reigning champions, but we have also won quite a number of times. So. So how competitive is it really? I mean, are you guys friendly off the field, on the field? Off the field, definitely yes, but on the field, it's just like any other sport event. You can never be friendly with the opposite team. Well, there you have it. You can't really be friendly with your opponent. On the field, off the field, everyone's friends here. Wishing you guys all the very best. Over to you guys at the box. थैंक्स अ लॉट वलूशा। खेल के मैदान में फ्रेंडशिप का कोई स्थान नहीं है, खेल के मैदान में तो जीत बेहद ज़रूरी है, और मैच जीतने के लिए हम देखते ही रहते हैं कि स्लेजिंग किस तरीके से की जाती है। हालांकि ICC की निगाहें रहती हैं स्लेजिंग के ऊपर। लेग बाय के रूप में 1 रन मिला। फिलहाल 4 ओवर्स 40 रन, 1 बल्लेबाज आउट। प्रदीप के रूप में 1 विकेट जरूर खोया है कर्नाटका बुलडोजर्स ने, लेकिन कृष्णा ने बहुत अच्छा रिकवर किया है। 15 गेंदों के ऊपर 25 रन बनाए हैं। राजीव ने अच्छा साथ निभाया है। फिलहाल बेहद मजबूत स्थिति में कर्नाटका बुलडोजर्स की टीम। सेक्टर 16 चंडीगढ़ CCL 2019 अपने आप में एक